अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मल्टी सोल्यूशन यूट्यूब चैनल में सब दोस्तों को खुशामदीद। आज मेरे पास एक लेनोवो का लीजेंड लैपटॉप है Y540। इसके अंदर मैं आप दोस्तों को बताऊंगा कि ये ओपन कैसे होगा, इसका बैक कवर, और इसकी हम लोग रैम और एसएसडी वगैरह कैसे अपग्रेड करेंगे। चलिए सबसे पहले मेरे वीडियो का इंट्रो और उसके बाद वीडियो का आगाज़ करें। इस लैपटॉप की मैं आज आप दोस्तों को बताऊंगा कि रैम कैसे अपग्रेड होती है। पहले मैं इसका डिस्प्ले देखूंगा, इसके बाद इसको ऑफ करके इसके तमाम बैक साइड के स्क्रूज ओपन कर रहा हूं। उसके बाद लैपटॉप का बैक कवर ओपन करना है, यानी कि डी पैनल। कोई भी वर्किंग करने से पहले आप दोस्तों ने सबसे पहले बैटरी का टर्मिनल उतारना है, यानी कि बैटरी का जैक उतारना है। उसके बाद मदरबोर्ड पे आप दोस्तों ने कोई भी वर्किंग स्टार्ट करनी है। ये देखिए, इसके अंदर रैम लगी हुई है 8 GB की। इसको मैं अपग्रेड करूँगा 16 GB पर। यहाँ पे आप लोग इसकी हार्ड डिस्क अपग्रेड कर सकते हैं और यहाँ पे M2 भी लगा सकते हैं एक्स्ट्रा। ये 16 GB की रैम अपग्रेड हो गई है। इंसर्ट करके आप दोस्तों ने जस्ट ऊपर से पंच करनी है तो रैम लग जाएगी। उसके बाद बैटरी का जैक लगा के या चार्जर प्लग करके अब दोस्तों ने इसका पहले डिस्प्ले लेना है, उसके बाद लैपटॉप को स्क्रूज लगा देने हैं। रैमें लगाने के बाद मैं इसको पावर बटन से ऑन नहीं करूँगा, इसके साइड बटन से ऑन करूँगा। जहाँ से हम लोग बायोस में जाते हैं वहाँ पे जाके मैं चेक करूँगा कि ये 32 GB हो गई है। कुछ लेनोवो में ऊपर बटन होता है और कुछ का साइड पर होता है। ये देखिए फ्रेंड, 32 GB हो गई है इसकी रैम। और इसको ऑफ करके अब इसके मैं बैक कवर के स्क्रूज लगा दूंगा।
उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, छोटी सी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है या आपको कोई इन्फॉर्मेशन इस वीडियो से मिली है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।